Good morning everyone. Today I am going to discuss a task 2 that is about fossil fuels, coal, gas, oils in remote or in the pristine areas. So let's start with the task 2 statement. It is about due to increasing world demands for oil and gas energy, means due to increasing demands for what? For oil and gas energy, people needed to look for new sources of energy in remote and untouched natural places. Means the demand of these sources are rising day by day, and people now they are compelled to have or to discover these sources in the pristine or in the untouched areas. Means आजकल demand किस चीज की ज्यादा बढ़ रही है? For using the oil and these fossil fuels, the gases, the oils, the world population increase from the current, in the demand increase for it, and now people, लोग जड़ी ने हो, they are compelled, means उन्हें वो forcefully उन्हें केरे areas वाल जाना पड़ रहा है untouched, means जितने remote areas जितने आज तक उन्हें खुदाई करके देखा नहीं सीखा, now they are compelled कि उन्हें areas पे जाके देखिए, शायद उन्हें वो थे here resources मिल सके. So let's start. This one is next. Do advantages of locating these sources outweigh the disadvantages of damaging such places. कहते हैं कि की इस चीज के advantages outweigh means overshadow के advantages ज्यादा हो सकते हैं more than the disadvantages of damaging such places. केरिया places remote or untouched means कह रहे हैं अगर असली रिमोट अनटच्ड प्लेसेस में डैमेज कर रहे हैं मींस उन्हें लोग जाके यूज कर रहे हैं यूटिलाइज कर रहे हैं कि इस चीज के एडवांटेजेस इस चीज के फायदे ज्यादा हो सकते हैं. सो ओके लेट्स स्टार्ट विद पैराफ्रेजिंग द स्टेटमेंट. फर्स्टली बैकग्राउंड लाइन दैट वी कैन यूज इज द पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड इज एवर ग्रोइंग दैट इज रेजिंग द डिमांड्स फॉर द रिसोर्सेज. मींस the population is rising day by day, that is increasing the demand of these resources. So paraphrasing is due to increasing world demands. Increasing world demands means the burgeoning global necessities. Necessities is demand. Global means world. Burgeoning means increasing. Due to increasing world demand for what? For oil and gas. Instead of oil and gas, we can use for fossil fuels. Has for fossil fuels, people need to look for new resources, new sources. Need to look means now they are compelled, they are instigated. So it has instigated or compelled the masses. People means masses to discover or figure out pristine sources in secluded areas. Pristine sources means new sources, untouched areas in which, secluded areas in which now they are compelled to find out, to figure out these sources. So this is how you can paraphrase the statement. Next is, do advantages for locating these sources outweigh the disadvantages? After that you need to say yes or no. It's totally your viewpoint that yes, the advantages of locating, instead of locating you can use tracking. Yes, the advantages or the merits of tracking these sources outweigh, instead of outweigh you can use override, surpass or overshadow. Yes, the merits of tracking these sources overshadow the demerits of destroying these places. Clear? So this is how you can make a proper introduction. Firstly, you need to give body background line. After that, you need to paraphrase the statement. And after that, you need to give your opinion and then a closing line that I will discuss these points on these two sides in the upcoming paragraphs. So let's move towards the advantages and disadvantages of this thing. Advantages are like it would create jobs for the inhabitants. Power station workers operate it properly. Means there, इतने उन्होंने
अगर आप रिमोट एरिया से अनटच्ड एरिया से जाके अगर उठे न्यू इन्वेंशंस मींस न्यू डिस्कवरीज करांगे फॉर ऑयल भी अगर उठे पावर प्लांट्स लगावांगे एक्सकेवेशंस के लिए खुदाई के लिए ऑब्वियसली द इनहैबिटेंट्स ऑफ दैट एरिया रिमोट एरिया से जिहड़े उत्थों दे निवासी हुंदे ने इनहैबिटेंट्स ने उन्हां दे कोल वैसे भी जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत घट हुंदियां ने सो उन्हां नूं उत्थे जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलेंगीआं उत्थों दे जिहड़े रेजिडेंट्स ने जिहड़े इनहैबिटेंट्स ने उन्हां नूं जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलेंगीआं क्यों बिकॉज द पावर स्टेशन उन्हां पावर स्टेशन की संभाल के लिए उन्हां पावर स्टेशन नूं चलाउण दे लई उन्हां नूं ऑपरेट करन दे लई वट दे नीड नंबर ऑफ वर्कर्स सो उस उन्हां एरियाज के विच जाके की हो सकता है फिर उत्थों दे इनहैबिटेंट्स नूं रेजिडेंट्स नूं जॉब्स मिल सकदियां ने अगर असीं रिमोट एरियाज ते जाके इन्हां सोर्सिस दी डिस्कवरी करांगे खुदाई करांगे एक्सकेवेशंस करांगे पावर प्लांट्स उत्थें ऑर्गेनाइज करांगे सो दे कैन गेट द चांस उत्थों दे जिहड़े रेजिडेंट्स ने उन्हां जॉब मिल सकदियां ने सो दिस इज द फर्स्ट एडवांटेज नेक्स्ट वन इज स्टेबल स्ट्रीम ऑफ एनर्जी स्टेबल स्ट्रीम ऑफ एनर्जी मीन्स ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਐਨਰਜੀ ਮਿਲੇਗੀ ਮੀਨਸ ਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਮਿਲੇਗੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਇਲ ਦੀ ਅਗਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਗੈਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਸਿਟੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਟੇਬਲ ਐਨਰਜੀ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੈਲੈਂਸ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਐਨਰਜੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਐਂਡ ਵੀ ਆਰ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਇਟ ਔਰ ਵੀ ਆਰ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ਿੰਗ ਇਟ ਫੋਰ ਅਦਰ ਵਰਕਸ ਉਸ ਐਨਰਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੀਟ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੈਟਰੋਲੀਅਮ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੈਰੋਸਿਨ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ we are using it for cooking for transportation for heating so number of purposes ev ki ho janda hai agar stable sanu energy kichu mildi rahegi so it will obviously balance its price agar apa us energy nu dusre works liye use kar rahe hain apa unna works se use karke utho sanu income milegi so balance ho jayega price inni zyada problem wali koi gal nahi hai next is shortage increase cost of other goods agar inna di shortage ho jayegi agar ऑयल की गैस की सू शॉर्टेज हो रही है दैन उद्देद ऑबवियसली प्राइज दूसरे गुड्स के दूसरे सर्विसिज भी इनक्रीज होगी अगर सू रॉ मटीरियल नहीं मिल रहा रॉ और क्रूड रिफाइंड ऑयल नहीं मिल रहा वी विल नॉट बी एबल टू जनरेट पेट्रोलियम फ्रॉम इट कैरोसिन फ्रॉम इट सो ऑबवियसली अगर वह शॉर्टेज होएगी तो उसकी कोस्ट जोड़े ने वो दीज विल बी एग्जॉर्बिटेंटली प्राइज उन्होंने कोस्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगा सो अदर गुड्स एंड सर्विसिज का कोस्ट बढ़ जाएगा अगर सानू इन्हां दी अवेलेबिलिटी घट जाएगी सो दिस इज द सेकेंड एडवांटेज दैट यू कैन यूज कि स्टेबल अगर एनर्जी लगेगी तो उहदे नाल बैलेंस हो जाएगा प्राइस एंड अगर शॉर्टेज हो जाएगी इन्हां सोर्सेज की तो सगो फिर सगो प्राइजिज जिहड़े ने वो ज़्यादा हो जाएंगे दूसरिया चीज़ों के नैक्सट इज ऑल्टरिंग होल इंप्लीमेंटेड सिस्टम ऑल्टरिंग होल इंप्लीमेंटेड सिस्टम मीनस कि जो पुराना सिस्टम चलता आ रहा है जिमें असी ऑयल्स की गैसिस पावर प्लांट्स पेल लगाए हुए हैं आप उतों एनर्जी लै रहे हैं अगर आप चाहेंगे कि हम असी उस चीज़ को ऑल्टर कर देना है पूरी तरह चेंज कर देना है असी न्यू लाइक क्लीन एनर्जी सोर्सिस विंड सोलर प्लांट्स न्यू उन्होंने डिजाइनिंग करनी है इट विल ऑबवियसली बी वेरी इनक्रेडिबली एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा अगर असं सोचेंगे कि असी प्रॉपर पूरे प्लांट्स में रीडिजाइन करना है सो ऑल्टरिंग होल इंप्लीमेंटेड सिस्टम और रीडिजाइनिंग पावर प्लांट्स इनक्रेडिबली एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा अगर असी चाहेंगे कि असी यह एनर्जी सोर्सेज यूज नहीं करना असी क्लीन एनर्जी सोर्सेज लिए न्यू पावर प्लांट्स लगाना है सो अगर आप पूरे इंप्लीमेंटेड प्रीवियसली इंप्लीमेंटेड जरा सिस्टम में चलता आ रहा जरा सिस्टम उसको ऑल्टर करना चाहेंगे सो बहुत ज़्यादा ही प्राइसी हो जाएगा एक्सपेंसिव हो जाएगा सर सो दीज आर द एडवांटेजेस दैट यू कैन राइट नेक्स्ट आर द डिसएडवांटेजेस तो डिसएडवांटेजेस की हो सकती है लेडिया लाइक एक्सटेंसिव एक्सप्लॉयटेशन हाँ बायोडाइवर्सिटी अगर असी अनटच्ड रिमोट एरियाज से जाके एक्सप्लॉयटेशन उन्हें एरियाज भी करेंगे उत्थे जाके एक्सप्लोरेशन करेंगे दैन इट विल हार्म द बायोडाइवर्सिटी पहला वो एरियाज थे अ वाइल्ड लाइफ इज लिविंग देयर ओके वो सेग्यूटेड एरिया से अनटच्ड एरिया से उत्थे इतों तक कि ह्यूमन बीइंग्स के भी रेजिडेंशियल एरियाज भी नहीं हो सकते सो अगर आप एरियाज के कोल जावे उतों की बायोडाइवर्सिटी को असं हार्म करा वाइल्ड लाइफ को असं हार्म करा एंड इट विल इट कुड पुट
environment in jeopardy. Means it will put the environment in danger. It is not see environment in danger they which are like oil spills, poison spaces around oil rigs. Oil extractions they take पच्चीवे oil plants लगाए हैं rivers से वे जो उधर नल क्यों गए कि उनमें दिक कई बार transportation के time जब फिर oil जरी wastes होती है उन्हों में सारा की कर देते हैं कि dump कर देते हैं इन द rivers उधर नल क्यों गए कि oil spills के नाल marine life और जरी उन्हें ये कि बहुत harmful है उन्हें दे marine life it's killing because of these things oil spills के कारण poison spaces around oil rigs means oil जिधरे platforms लगाए हुए हैं rivers से जब पापा oil extraction कर रहे हैं उत्थे उधर side around जिन्दे भी species ने it will kill or it is killing all these species so ये है कि biodiversity जरिया उसको harm कर रहा है next is if government pours money अगर government invest कर भी रही है money अगर government चाहे कि नहीं this one is the best way अगर आप ये sources को use कर रहे हैं so it is the best way अगर government बहुत सारी money invest कर भी रही है no apparent evidences ताकि कुछ फिर भी कोई evidences नहीं है कि that efforts will paid off कि असली जितने भी efforts ना होंगे अगर असली सोच लेने कि नहीं असली proper alter करना है ये implemented system जिधर previously चलता आ रहा है उसी को implement करके new sources को clean energy sources को use करना है solar wind hydro energy को उसी use करना है utilize करना है तो government सोच भी लेती है then also there are no apparent evidences कि सारे efforts ने जिधर सारे money invest की थी वो ये that will paid off next is new lands too distant new lands too distant means अगर आप जिधर रिमोट एरियाज ने अनटच्ड एरियाज ने ये बहुत दूर ने अगर आप उन एरियाज के कोल पहुंचना चाहेंगे मोर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बहुत ज्यादा होएगा रेंडरिंग द आउटकम लेस कॉस्ट इफेक्टिव मींस इट विल बी एक्सोर्बिटेंटली प्राइस्ड ज्यादा एक्सपेंसिव होएगा सो सारा का सारा कॉस्ट बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होएगा इधर ना फायदा कट होना है नुकसान जोड़े में ज्यादा होंगे सो दिस इज हाउ यू कैन गिव द एडवांटेजेस ऑफ दिस थिंग कि अगर सी रिमोट एरियाज के अनटच्ड एरियाज से जाके ऑयल स्लिक गैसेस ले खुदाई करते हैं कि एडवांटेजेस भी हो सकते हैं कि ये जॉब्स उतने मिल सकते हैं अपॉर्चुनिटीज इन हैवी विंड्स टू अगर स्टेबल एनर्जी होएगी तो प्राइसेस कटन के वो वाली एनर्जी को आप कितने हो यूटिलाइज करके इनकम जनरेट कर सकते हैं और अगर अपन प्रीवियसली इंप्लीमेंटेड सिस्टम को अगर आप चाहेंगे कि बदलना है तो वो ज़्यादा सडनली लाइक कॉस्टली हो जाएगा फिर डिसएडवांटेज आप कि लिख सकते हैं अगर ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशन करेंगे तो बायोडाइवर्सिटी भी हार्मफुल है अगर आप मनी इन्वेस्ट कर भी रहे हैं तो सारे को कोई एविडेंस भी है कि सारे एफर्ट्स ने सारे वो पे ऑफ होंगे नेक्स्ट की है कि जड़े अनटच्ड एरियाज ने बहुत दूर हो सकते हैं यदि करके सदा सारा अगर आप जितना भी मनी इन्वेस्ट कर रहे हैं इट विल बी लेस कॉस्ट इफेक्टिव सानू उस चीज़ का कोई फायदा नहीं होगा सो नाउ वी नीड टू मेक अ कंक्लूजन कंक्लूजन आप की कर सकते हैं that yes you can say that I agree that the number of the advantages of this like are there are number of advantages of this thing of exploring these resources or of utilizing these resources the advantages are undeniable but the disadvantages are more harmful for the environment okay it is putting it is putting the environment in potential risk क्योंकि हमें मानता है कि ये advantages बहुत ज़्यादा हैं but फिर भी it is जो disadvantages ने साड़े environment में potential risk दे विच लेके आ रहे हैं so this is not a good thing मैं इधर तो सिर्फ conclusion बना सकती हूँ clear okay thank you